हाय वेलकम बैक टू द रिपेयर एसोसिएशन। माय नेम इज निशान। दोस्तों मेरे साथ कुछ गिव अवे चल रहा है, एक है जर्मन शेफर्ड का और एक कल्चर स्पीच का। उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और गिव अवेज का वीडियो का लिंक आपको आई बटन में नहीं तो आंसर में मिल जाएगा। और दोस्तों अभी ये जो आप गोल्डन रिट्रीवर की सॉरी मेल पपी का वीडियो दिख रहे हैं मेरे चैनल पे, ये वीडियो आया है मेरे पास फ्रॉम मुंबई इटसेल्फ और ये 40 डेज का पापी है। काफ़ी अच्छा क्वालिटी में पापी है, हैवी बोन का पापी है और ब्रॉड हेड का पापी है। सो इफ एनीबडी रिकॉर्ड फ्रॉम मुंबई देन सेल्स नंबर इज ऑन स्क्रीन। ये मुंबई और पुणे लोकेशन तक डिलीवरी हो जाएगा और इसका प्राइस भी काफ़ी रिजनेबल प्राइस है, ओनली 24,000 फॉर दिस पापी और ये ऑल ओवर महाराष्ट्र तक डिलीवरी हो जाएगा इसका।